नीला तोता हर रोज सिंघाड़े उबालकर मजे से खाता था और सफेद कबूतर उसके लिए तालाब से सिंघाड़े टोकरी में भरकर लाता था। दोनों खुशी से रहते थे। लेकिन एक दिन सफेद कबूतर तालाब से सिंघाड़े लेने गया तो तेज लहर में डूब गया। जब वो शाम तक घर नहीं आया तो नीला तोता उसे ढूंढने लगा, लेकिन सफेद कबूतर कहीं नहीं मिला और नीला तोता रोने लगा। तभी अचानक सफेद कबूतर उड़ता हुआ वापस आ गया और दोनों फिर से खुशी से रहने लगे। लेकिन आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।